करना है इसको, नीचे से टाइट करना है। सीधी बना सीधी। अब आप इसमें चेक कर सकते हैं इसके अंदर प्ले। अब आप आपको चेक कराते हैं कि इसके अंदर प्ले कितनी है। अब ये देखिए इसको हिलाएंगे इस तरीके से हिलना, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए न्यू वीडियो। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अक्सर क्या होता है, गाड़ी का अगला हिस्सा जो होता है वो लूज़ होता है और खड्डे में आवाज़ करता है और डबल में बैठते हैं तो गाड़ी लेहर मारती है। तो उसके लिए हमने क्या करना है, इसके हैंडल को क्या करना है, टाइट करना है। किस तरीके से करना है और क्या मसला होता है हम आपको दिखाते हैं इस वीडियो के अंदर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो आपको दिख रहा है ये नट होता है, ये अक्सर क्या होता है लूज़ हो जाता है, जिसकी वजह से गाड़ी क्या होती है खड्डे में जाती है। तो क्या होता है आगे गाड़ी के आगे से हिलती है, बहुत बुरी तरीके से हिलती है, जिससे ऐसा लगता है कि भाई हैंडल हाथ से निकल जाएगा। तो हमने क्या करना है, इसको सबसे पहले चेक कर लेना है कि किस तरीके से ये लूज़ है और किस तरीके से नहीं है। तो हम इसको पहले चेक कर लेते हैं कि इसमें लूजिंग कितनी है और हमें कितनी टाइट करनी है। आपने सबसे पहले चेक कर लेना है। तो चलिए हम आपको चेक करके बताते हैं कि हम इसको किस तरीके से टाइट करेंगे। पहले सबसे पहले हमने क्या करना है, इसको लूज़ कर लेना है नट को, हैंडल के नट को। सही है, लूज़ करना है, अच्छी तरीके से लूज़ कर लेना है आप इस नट को। आप ये भी देखिएगा इसके जो नीचे नट है, चेकनट नट होता है, इसको हमने टाइट करना है और किसी भी चीज़ को टाइट नहीं करना। सिर्फ चेकनट नट हमारा क्या होता है, चल चल के लूज़ हो जाता है नट, इसके जो बेरिंग होते हैं वो लूज़ हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है हमें इसको टाइट करना पड़ता है। ये सेटिंग होती है, ये हर गाड़ी में होती है टाइट करने की। इसको क्या करते हैं, हथौड़ी से हम इसको अच्छी तरीके से टाइट कर लेते हैं। अच्छा, आप एक बात ज़हन में रखिएगा, आपको इसको इतना टाइट करना है जितना ये टाइट हो सके। अक्सर अगर आप इसको चोट मारें और ऐसा लगे कि भाई अब ज़ोर लग रहा है, तो आपने इसको छोड़ देना वहीं। उससे क्या होगा, आपकी गाड़ी का हैंडल ज़्यादा टाइट हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, हैंडल जाम हो जाएगा। तो आपने ये चीज़ नहीं करनी है, आपने इसको इतना टाइट करना है कि बस नॉर्मल आप हथौड़ी से चोट मारे नॉर्मली कि टाइट हो जाए। अब हम इसकी प्ले चेक कर लेते हैं कि इसमें प्ले है या नहीं है। अभी देखें इसके अंदर प्ले नहीं है, बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। आप वीडियो के अंदर स्टार्टिंग में देखेंगे तो इसमें प्ले आ रही होगी, उसमें लूजिंग आ रही होगी। तो अब हमने क्या करना है, इस नट को टाइट कर देना है हैंडल बार स्पैनर की मदद से। इसको टाइट कर लेते हैं अच्छी तरीके से। अच्छा, इस नट को आप अच्छी तरीके से ही टाइट करिएगा। अगर ज़्यादा टाइट हो जाए तो फिर आप नीचे से इसको लूज़ करेंगे तो हैंडल आपका सही हो जाएगा, अगर जाम हो रहा हो तो आपने क्या करना है, इस नट को दोबारा लूज़ करके नीचे से लूज़ करना है और हैंडल को टाइट कर देना है, जिसकी वजह से क्या होगा, आपका हैंडल सेट हो जाएगा। अभी आप देखें हैंडल हमारा फ्री है, तो मतलब हैंडल सही है और प्ले भी ख़त्म। तो ये वीडियो आपके लिए थी कि अगर आपके साथ ये मसला हो तो आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा लाजमी। जज़ाकल्लाह।